हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपको मेरा यूट्यूब चैनल श्याम 9234 में आपका स्वागत है। आज हम झंझारपुर पुला को दिखाने जा रहे हैं। देखिए, झंझारपुर पुला है जो नया बना है, बड़ी लाइन का पुला है। और इससे पहले जो छोटी लाइन का पुला था, देखिए ये जो नीचे हो गया, इस पर रेल भी जाते थे, छोटी लाइन का, और आदमी सब भी जाते थे। ठीक है, देखिए अब इस तरह से जर्जर हो गया है। अभी भी लोग इससे आते जाते हैं। देखिए थोड़ा भी पानी आते हैं। देखिए बाढ़ जो आया था तो नीचे में देखिए पूरा कचरा सब जमा हो गया पुल के अंदर से, और उसी से पूरा इस पर पानी चढ़ गया था। ठीक है दोस्तों, ये देखिए इस साइड हम दिखाते हैं। अभी रेलवे चालू नहीं हुआ है, चालू होने वाला है। और जस्ट आगे जाइएगा तो आपको थोड़ा झंझारपुर स्टेशन मिल जाएगा। और इधर देखिए नदी के नीचे का पानी हम दिखाते हैं। देखिए कितना हरा हरा पानी सब है। ठीक है, यहाँ देखिए गैर कानूनी से खनन हो रहा है। ठीक है दोस्तों, ये बालू खनन हो रहा है। यह देखिए इससे आगे थोड़ा दूर जाइएगा तो एक नया और पुला बना है। देखिए वहाँ जो पुला बन रहा है, आप देख रहे हैं, ये जो है नया पुला बन रहा है आने जाने के लिए, 4 व्हीलर गाड़ी के लिए। ठीक है दोस्तों, और ये जो नीचे वाला पुल है, इसी से सारा चीज़ जाता है। ट्रैक्टर हुआ, जितना चीज़ है सब चीज़ इसी होके जाता है। देखिए अभी टेम्पो सब जा रहा है दोस्तों। अभी हम देखते हैं, दिखाते हैं क्या है। देखिए कितना मजबूती से नीचे बना हुआ, डबल। नीचे भैंस धो रहा है एक आदमी, देखिए इतना मजबूत से डबल पटरी दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये दिया हुआ है, यहाँ स्पेस थोड़ा दिया हुआ है। देखिए हम लास्ट पोजीशन पर आ गए हैं, लास्ट। और ये अंतर है थोड़ा, बहुत बड़ा पुला नहीं है, बहुत छोटा पुला है। देखते हैं, मुश्किल से 500 मीटर होगा, आधा किलोमीटर होगा भी। ऑटो लकड़ी दे रहा है, टूट गया है। ये आ गया लास्ट पर्सन।